एयरप्लेन का टायर दिखने में तो बहुत छोटा सा लगता है, लेकिन इसका एक टायर 38 टन तक का वजन झेल सकता है, मतलब एक ट्रक के बराबर। इसकी स्पीड लिमिट जमीन पर 270 से 300 किलोमीटर प्रति घंटे की होती है। लैंडिंग के बाद टायरों को बदला नहीं जाता। इनकी लाइफ 300 से 400 लैंडिंग करने के बाद खत्म होती है, लेकिन हर लैंडिंग के बाद इसको प्रॉपरली चेक किया जाता है। अगर कोई थोड़ा सा भी कट फट लग गया हो तो उसे रिपेयर नहीं किया जाता, बल्कि उसकी जगह नया टायर लगा दिया जाता है। और इसमें नॉर्मल हवा नहीं भरी जाती, बल्कि इसमें नाइट्रोजन भरी जाती है, क्योंकि वो हीट रेजिस्टेंट होती है।